पालीर अधिनायक जर्सी नम्बर छय सान्द्राम किस्कु षोलो नम्बर जर्सी तो रही है डॉक्टर हंस जर्सी नम्बर पंद्रह रविराज मुर्मू जर्सी जर्सी नम्बर बारह सुखदेव टुडू जर्सी नम्बर ग्यारह रूपचांद किस्कु जर्सी नम्बर सात दिनेश किस्कु जर्सी नम्बर नौ नेपाल मासु हम्रम जर्सी नम्बर आठ रही है रूपचांद हांसदा गुरुचरण हांसदा जर्सी नम्बर तेरह पल्टन मुर्मू এই সমস্ত খেলোয়াড় দলের মধ্যে রয়েছে এবং এই খেলা পরিচালনা করছেন মিস্টার ভীমসেন সরে অ্যাসিস্ট্যান্ট রেফারি হিসেবে সহযোগিতা করছেন এই মাঠের উত্তর প্রান্তে রয়েছে মিস্টার ফাতু কিস্কু এবং দক্ষিণ প্রান্তে রয়েছে মিস্টার সত্যমান পাকা সবাইকে আমাদের আয়োজন কমিটি পরিবারের পক্ষ থেকে অসংখ্য ধন্যবাদ এবং অভিনন্দন আমাদের রাজ্য বা রাষ্ট্র স্তরে প্রথম চক্রীর তৃতীয় খেলা অনগোয়িং পজিশনে রয়েছে আমি আবার সবাইকে অবগত করতে চাই বা করাতে চাই যে দল এই মাঠের মধ্যে উপস্থিত রয়েছে হলুদ জার্সি তো রয়েছে ধীরাগঞ্জ দামহাড়িয়া জামশেদপুরের দল এবং সাদা পোশাকে রয়েছে চাম্পাগাড় অ্যাপসি ওয়েস্ট বেঙ্গলের দল মাঠের মাঝখানে বল চলে এসেছে বাদিকে এইবার ছয় নম্বর খেলোয়াড় ছোট্ট করে পাস দিয়েছে সাদি খেলোয়াড়ের জন্য এইবার তেরো নম্বরের খেলোয়াড়ের কাছে খুবই বড় রেসপন্সিবিলিটি ডান দিকে বলটা রিলিজ করেছিল তিন নম্বরের জন্য কিন্তু পজিশন ফিফটি ফিফটি দলকে রক্ষার জন্য কাছে পাস দিয়েছে এইবার চাম্পাগাড় অ্যাপসি ওয়েস্ট বেঙ্গলের খেলোয়াড় সাথী এখানে সুযোগ অবশ্য নিতে চাইবে এগারো নম্বর খেলোয়াড় মিডিল ছোড়ে বল পাসিং করেছে দূর থেকে চেষ্টা টার্গেটে রাখতে পারলেন না পুয়ার শুটিং ওয়েস্ট বেঙ্গলের পক্ষ থেকে টার্গেটে রাখতে হবে আবার দামহাড়িয়া অনুকূলে বল সাত নম্বর খেলোয়াড় কাছে পাস দিয়েছে মিডিল জোনের কাছে সরাসরি চলে গেছে বল এইবার চাম্পাগাড় ওয়েস্ট বেঙ্গল দলের গোলরক্ষকের কাছে কুইকলি রিচ করেছে বল অসাধারণ খেলার পরিবেশন চলছে প্রত্যেকটা দর্শক নিজেকে সমর্পিত করছে এত সুন্দর খেলার পরিবেশন এই টুর্নামেন্ট অনুষ্ঠিত হয়েছে রুরাল ইউথ ক্লাব বাংলাশাহীর তত্ত্বাবধানে তিন দিবসীয় ফুটবল টুর্নামেন্ট আয়োজন হয়েছে জাদুগড়া এলাকার সেরা টুর্নামেন্ট খুবই চর্চিত টুর্নামেন্ট এবং সাথে সাথে আমাদের সমস্ত দর্শকদের আমাদের যথাযথ দর্শক ভাই বোন আজকে এই প্রোগ্রামে উপস্থিত হয়েছে সবার প্রেম ভালোবাসা এবং সহযোগিতা পাওয়া যাচ্ছে সবার কাছে আমাদের এক্সপেকটেশন থাকলো অবশ্যই আপনারা এই প্রোগ্রাম আপন মনে করে সহযোগিতা করতে থাকবেন দারুণ চ্যালেঞ্জ এখানে উভয় দলের জন্য অগ্নি পরীক্ষা উভয় দলের জন্য ইজি হবে না স্কোর করার জন্য সেই মোমেন্টাম তৈরি করতে হবে স্কোর করার জন্য সেটার জন্য এখানে সংঘর্ষ করে যাচ্ছে উভয় দলের খেলোয়াড় সাথী Yeah.
আমাদের মধ্যে একটা প্রগাঢ় ভালোবাসা রয়েছে। যে সমস্ত দর্শক রূপে এখানে অতিথি, সবার এখানে সহযোগিতা পাওয়া যাচ্ছে। আপনাদের সহযোগিতার জন্য আমরা কৃতজ্ঞ হয়ে গেছি। জাদুগড়া এলাকার ব্লকবাস্টার টুর্নামেন্ট অনুষ্ঠিত করেছে রুরাল ইউথ ক্লাব বাগলাশায়। আমাদের মধ্যে একটা আলাদা করে রিলেশন তৈরি হয়েছে, আমরা সবাই ভাই ভাই। আমাদের মধ্যে একটা আলাদা রিলেশন তৈরি হয়েছে, আমরা সবাই ভাই ভাই। সো মোস্ট মোস্ট ওয়েলকাম ইন বাগলাশায়। দিস ইজ দ্য ব্লকবাস্টার টুর্নামেন্ট অফ জাদুগড়া এরিয়াজ। নাও বি টেকেন দ্য চান্স এগেইন, গোল্ডেন চান্সেস হিয়ার ফর গোল স্কোর, বাট লাকি ওয়েস্ট বেঙ্গল টিমস আর লাকি হিয়ার। বাস্তব মে ওয়েস্ট বেঙ্গল কে দল নসিব আলে হ্যায় জো ইতনি খতরনাক জো ইয়াহ পে আক্রমণ হুই থি, সক আক্রমণ কো বাচায়া, সেভ কিয়া। এই বার বিপদ মুক্ত হয়ে গেছে ওয়েস্ট বেঙ্গলের দল। গোল্ডেন অপরচুনিটি তৈরি করেছিল এখানে, মোমেন্টাম তৈরি হয়েছিল স্কোর করার জন্য। यहाँ पे वेस्ट बंगाल दल को लग सकता था एक बहुत बड़ा झटका, मगर आसमान से गिरा और खजूर पे अटका, कामयाबी हासिल करने में सफल नहीं हुए। धीरागंज कमारिया जमशेदपुर की टीम अभी भी सोने सोने की परिस्थिति में चल रही है ये मैच। वैसा ही कमाल होंगे, धमाल होंगे, और हमारे जो भी दर्शक यहाँ पे उपस्थित हुए हैं वो जरूर मालामाल होंगे। मालामाल की समय आ चुकी है। एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट ये प्रोग्राम है। दल हो या फिर हमारे दर्शक साथी हैं, सबके लिए ऑफर है, सबको पुरस्कार मिलेगा। ब्लैक टाइगर रांची के मैनेजर को कल एक चमचमाता हुआ साइकिल देकर सम्मानित किया गया, लॉटरी में उसका नाम लकी साबित हुआ, लकी ड्रॉ की गई थी, जहां ब्लैक टाइगर रांची के मैनेजर को एक चमचमाता हुआ साइकिल देकर सम्मानित की गई। और साथ ही साथ हमारे जो दर्शक वृंद हैं, दर्शक मंडली हैं, उनके लिए भी ऑफर था। अंतिम क्षण में लकी ड्रॉ की गई, उस ड्रॉ में 11 हमारे दर्शक साथियों का नाम आया और उनको भी पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। और यह है गोल। और इसे कहते हैं गोल। अब जरूर चस्त मनाया जाएगा, बजेगा नगाड़ा और बजेगा ढोल। और यहाँ पे साफ दिख रही है कमजोरी का पोल, धीरागंज गम्हारिया को संभल के खेलना होगा। जो खिलाड़ी गोल लगा कृपया हाथ उठाइएगा। जे खेलवाड़ स्कोर करछे हाथ तुलबेन, हाथ तुला होए गेछे, एकटू नम्बरटा देखा दिन, आपनार नम्बर एखाने प्रयोजन होयेछे। যে খেলোয়াড় স্কোর করেছে 11 নম্বর খেলোয়াড় স্কোর করেছে, দুর্দান্ত এখানে সাপোর্টিং ছিল, অ্যাসিস্ট ছিল, সেই অ্যাসিস্টের মাধ্যমে স্কোর করেছে 11 নম্বর খেলোয়াড় রূপচাঁদ কিসকু। इस बार जब रूपचांद की बारी आई भाई, मैच में 4 चांद लगा दिए हैं रूपचांद ने,
एक शून्य की बढ़त बन चुकी है अपने दल के लिए। मगर इस बार 8 नंबर के खिलाड़ी का प्रहार था, टारगेट पर रखना होगा। जितना भी प्रशंसा करेंगे उतना ही कम होगा, और जो दल जीतेगा भाई लगता है उसी के पास दम होगा। थोड़ी समय पहले जो एक मोमेंटम तैयार किया था चांपागढ़ वेस्ट बंगाल के खिलाड़ी ने, कमाल का कोऑर्डिनेशन देखा गया, और उस कोऑर्डिनेशन के बदौलत 11 नंबर के खिलाड़ी रूपचांद किस्को ने गोल दागने में कोई कसर नहीं छोड़ी। खाता खोला जा चुका है गोल के मामले में। हालांकि थोड़ी समय पहले दोनों ही दल गोल से महरूम थे, कंसिस्ट किया जा चुका है गोल में, तब्दील की जा चुकी है 11 नंबर के द्वारा और चांपागढ़ वेस्ट बंगाल के द्वारा। एक सशक्त टीम लेकर आए हैं वेस्ट बंगाल, और दूसरी तरफ धीरागंज कमानिया की बात निराला है, कभी भी इस मैच में लौट सकते हैं कई बड़े बड़े खिलाड़ी मौजूद अपने दल में। अपना जब प्रोफेशनलिज्म है उसको दिखाना होगा। हावी होता हुआ नजर आ रहा है फिर से वेस्ट बंगाल के खिलाड़ी, इस बार फिर से 11 नंबर के खिलाड़ी कोशिश में लगे थे कि गेंद को फिर से गोलजाल में स्पर्श कराए और 2-0 की बढ़त बनाए और जीत सुनिश्चित करे। हीरागंज कमारिया या मौका बना सकते हैं, दाहिनी तरफ गेंद जा चुकी है, खतरे की संकेत, मगर पुअर शॉट। आप सभी दर्शक वृंदों का भाई 45वां संस्करण में बहुत बहुत स्वागत है। प्रथम चक्र का अंतिम खेल महिला वर्ग की तरफ से केरा एफसी और बीएलएसएफ अंतिम मैच खेली जाएगी ऑमेंस कैटेगरी का। गलत जगह में गेंद को रखा गया, इस बार विश्व खतरे की संकेत, विपदी संकेत, आज से दान दिखे बॉल रिच करार कथा छिल किंतु हल्का कोई एंटीसिपेशन हो हल्का इखानी रास्ता अवरोध करा गया। এইবার 3 নম্বর খেলোয়াড় বল নিয়ন্ত্রণের মধ্যে ফ্রন্ট সাইডে বল তুলে দিয়েছে, সুন্দর কোঅর্ডিনেশন, কিন্তু আবার চলে গেছে ওয়েস্ট বেঙ্গল দলের পড়িয়া। এবার মাঠের দারুণ স্কিল বা বাইশুটিং, কিন্তু টার্গেট রাখতে পারলেন না। उसी स्टार खिलाड़ी के कब्जे में गेंद जा चुकी है, जो गोल लगा था, क्या खतरनाक गति थी। गिर के संभलना आसान बात नहीं है, मगर इस बार गिर के संभले थी 11 नंबर के खिलाड़ी, मगर कंट्रोल से बाहर गई थी गेंद। इस बार कम्हारिया की तरफ से आक्रमण, बहुत अच्छा चकमा दिया गया।
प्राइज मनी है वन लीग 10,000 110,000 रुपया प्रथम पुरस्कार के रूप में रखी गई है। जो दल चैंपियन होगा 110,000 रुपया देकर सम्मानित की जाएगी। बहुत भारी भरकम राशि है। ब्लॉकबस्टर टूर्नामेंट हमारे चांदूगढ़ क्षेत्र का एकमात्र टूर्नामेंट। रूरल यूथ क्लब बागलाशाही जादूगढ़ा की तरफ से और मनोरम दृश्य हमारे समक्ष। नदी किनारे ये ग्राउंड सॉल्ट लेक स्टेडियम की भांति यहां भी हमारे मेन स्टेडियम है। तीसरे सात नंबर के खिलाड़ी गेंद को गलत जगह पर रखा। गोल में कर परिवर्तित नहीं कर पाए हैं। आधा समय है हाथ में, चलना होगा अपने खिलाड़ियों के साथ में, तभी आप गोल में कंसिस्ट कर सकते हैं और मुकम्मल कर सकते हैं। इसी बीच 16 नंबर के खिलाड़ी गेंद को मिडिल जोन में रखा। एक बेहतरीन जमीनी गोल हम सभी ने देखा। अब तक 11 नंबर के खिलाड़ी का मैजिक चला है। और धीरे धीरे हमारे सभी सम्मानीय अतिथि हर संभव उनका सपोर्ट रहता है और आज भी उनकी उपस्थिति हो चुकी है। उनके बहुमूल्य कदम इस पावन जगह पे पड़ चुके हैं। मैं दिल से धन्यवाद दूंगा, अभिनंदन करूंगा। आपका मोस्ट वेलकम है आज के इस दूसरे दिन का खेल में। मेल कैटेगरीज प्रथम चक्रीर शेष खेला है। শেষ খেলাতে অংশগ্রহণ হয়েছে হান্টার এফসি বনাম ঝিলিমিলি এফসি ওয়েস্ট বেঙ্গল। আমি আবার অ্যালার্ট করতে চাই, সচেত করতে চাই উভয়দলীয় অধিনায়ক মহাশয় ম্যানেজার মহাশয়ের কাছে আমাদের বিশেষ করে অনুরোধ থাকলো, আপনারা বিলম্ব করবেন না, আপনাদের খেলবার সাজিকে সুসজ্জিত করার জন্য চেষ্টা করবেন। এবং তৃতীয় নম্বরে যে খেলা চলছে এই খেলা শেষ হওয়ার পূর্বে আপনারা নিজের সুসজ্জিত খেলোয়াড়কে নিয়ে আসবেন আমাদের মঞ্চে ফ্রন্ট সাইডে। और इस बार मौका बनाना चाहेगा, एक सुने की जो कमी हुई है उसकी भरपाई करना चाहेंगे। दूर से प्रयास हुई मगर कोई कारगर साबित नहीं हुआ। सुखद संदेश लाने का प्रयास हो रहा था इस बार धीरागंज कभरिया जमशेदपुर की तरफ से। Thank you.
लंबे और एक मैच में मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार देकर सम्मानित किया जाएगा, जो सर्वश्रेष्ठ रोल अदा करेगा जिस मैच में उसी खिलाड़ी को। चैलेंज चलता हुआ, एक शून्य के बढ़त अभी भी खाते में है वेस्ट बंगाल दल के लिए। चांपागढ़ वेस्ट बंगाल पुरुलिया की टीम आई है इस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट के लिए। और उम्मीद के अनुरूप खेल का प्रदर्शन करता हुआ वेस्ट बंगाल के खिलाड़ी। प्रेशर दोनों तरफ में है, खास करके इस बार गम्हारिया के खेमे में ज्यादा प्रेशर है क्योंकि एक शून्य से पिछड़ चुके हैं। ऐसे हालात में कुछ कर गुजरने का समय आ चुका है। और ये क्लीन फाउल यहां नौ नंबर के खिलाड़ी को विश्राम मिली है, उसके एवज में 11 नंबर के खिलाड़ी मैदान के अंदर आए हैं। दबाव बनाने का प्रयास यहां पर चल रही है धीरागंज कम्हारिया की तरफ से। रिस्पॉन्सिबिलिटी सठिक जगह बॉल तुलते पारलेन ना। खेलवाड़ साथी एखने सपोर्ट पा गल ना। পরবর্তী খেলার জন্য আমন্ত্রিত থাকলেন হান্টার এফসি বনাম ঝিলিমিলি এফসি ওয়েস্ট বেঙ্গল। সময় হয়ে গেছে আপনারা খেলোয়াড় সাথীকে সুসজ্জিত করে মঞ্চের প্রসারে নিয়ে আসবে। इसके बाद वाली जो मैच होगी प्रथम चक्र का अंतिम मैच जहां खेलेंगे हंटर एफसी और झिलीमिली एफसी वेस्ट बंगाल। समय हो चली है, आप अपने खिलाड़ी साथी को लेकर मंच के प्रोन साइड पर चले आएंगे। धीरागंज गम्हारिया के खिलाड़ी बहुत अच्छा खेल का प्रदर्शन करते हुए, मगर तलाश से जा रहा था स्कोर का। एक शून्य से पिछड़ चुके हैं धीरागंज कम्हारिया की टीम। एक ही रास्ता बचा है, ऑपोजिट साइड में गोल लागना पड़ेगा और मैच में वापसी करनी होगी। इस 11 नंबर के खिलाड़ी ने गोल लागा था अपने दल के लिए। विकास बिल्कुल सही जगह पे गेंद को रखा गया है। इस बार फिर से काउंटर करने के लिए प्रयास हो रहा है दाहिने तरफ से।
साधे भाई साधे। बहुत ही सुंदर कवरिंग, सही जगह पे गेंद, इस बार खतरा हो सकता है, हल्की सी खतरे की संकेत आ रही है। और बार बाधा पड़ रही है, उस बाधा को पार नहीं कर पा रहे हैं। धीरागंज गम्हारिया की टीम और इस बार भी खाली हाथ लौटना पड़ेगा। सात नंबर ने बहुत अच्छा कारनामा किया था, दाहिनी तरफ से गेंद को क्रॉस किया था अंदर तरफ, मगर साथी खिलाड़ी 11 नंबर काफी अंदर घुस चुके थे। उसके बाद वाली मैच के लिए हंटर एफसी और छिली मिली एफसी वेस्ट बंगाल ना पोरे ना खेल लगी सेंते झीली मिली एफसी और हंटर एफसी अभी माना दो दिन कैप्टन के अभी नुसाना मच अभी नहीं खेलों दिए सफल खत्म में नगु सेटर को मेडिकल चुंडे पुरुलिया और गम्हारिया के बीच में चलता हुआ 1-0 के बढ़त बनी है पुरुलिया के लिए। चांपागढ़ एफसी पुरुलिया 11 नंबर के और एक चमचमाता हुआ खतरनाक गोल, जो ऐसा लग रहा था कि मानो नेट हार के चल जाएगी, ऐसा गति था गेंद में, रॉकेट के भांति गेंद गई, उसी खिलाड़ी ने गोल लगा। रूपचांद किसको दो गोल हो चुका है उसके खाते में, 2-0 के बढ़त बन चुकी है और काफी मुश्किल हो चला है इस बार धीरागंज गम्हारिया के लिए। बैकफुट पे आ चुके हैं, 2-0 के बढ़त किसी भी दल के लिए मायने रखता है, कमबैक करना उतना आसान नहीं होगा इस बार धीरागंज गम्हारिया के लिए। गजब का शूटिंग था, और एक गोल दागने का सुनहरा अवसर यहां पे खोया है 7 नंबर के खिलाड़ी। 11 नंबर का यहां पे भरपूर सपोर्ट रहा था 7 नंबर के लिए, मगर 7 नंबर ने उस सपोर्ट को फायदे में परिवर्तित नहीं कर पाए। इस टूर्नामेंट के अगले पड़ाव में अर्थात प्रथम चक्र का आखिरी मैच होने वाला है हंटर एफसी और झीली मिली एफसी वेस्ट बंगाल के बीच। फिर से वेस्ट बंगाल का जलवा हमारे दर्शकों को देखने मिलेगा। आप थोड़ा सा धीरज रखें, थोड़ा सा इंतजार करें, थोड़ी इंतजार के बाद बैठ जा
और हमारे जो महिला दल है बोड़ांग से आई थी, बहुत अच्छा खेल का प्रदर्शन उनकी तरफ से हुई थी। मैं उनसे गुजारिश करूंगा, जो भी खिलाड़ी साथी हैं, अगर आप यहां मौजूद हैं, बाहर में ना रहें, आप यहां चले आएं और खेल का लुत्फ उठाएं। आप सबों का स्वागत है। आप बेझिझक चले हैं, जो भी यहां महिला खिलाड़ी हैं, महिला खिलाड़ी के लिए कोई दिक्कत नहीं होगी, कभी भी आप अंदर आ सकते हैं, कभी भी टिकट वगैरह का कोई जरूरत नहीं। आप खिलाड़ी हैं, आप अंदर चले, आपके लिए जगह सुरक्षित रखी गई है, आराम के साथ बैठकर मैच का लुत्फ उठाएं। बेशक आप मैच जीतने में कामयाब नहीं हुए, मगर दिल जीतने में कामयाब हो चुके हैं आप। हमारी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। मैं चाहूंगा कि आप जरूर आए और इस पवेलियन में आके मैच का लुत्फ उठाए।